तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल टॉपर स्टिक पर। आज मैं बताऊंगा आप सभी को कि जो आपको कन्फ्यूज़न है रेलवे ग्रुप डी के एडमिट कार्ड और रिज़ल्ट को लेकर के कि इसका एडमिट कार्ड किस तरह से आएगा और रिज़ल्ट किस तरह से आएगा और साथ में जो परीक्षा है वो कब से शुरू हो जाएगी। हालांकि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है अभी जून में आखिरी में, तो उसमें बताया गया है कि आपका जो एग्ज़ामिनेशन है वो अगस्त या सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा और इसकी परीक्षा भी शुरू हो जाएगी, लेकिन रिज़ल्ट के बारे में नहीं बताया गया और साथ में जो एडमिट कार्ड है उसके बारे में नहीं बताया गया। तो मैं आपको उन दोनों चीज़ों के अपडेट दूंगा। ये अपडेट पीयूष गोयल की तरफ से आया है और बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है, तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो के साथ बने रहिएगा। छोटा वीडियो है, लेकिन उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोग मेरे नए चैनल पर नए विजिटर हैं तो यहाँ पे आपको वीडियो के नीचे रेड बटन का सब्सक्राइब दिख रहा होगा, तो उसे पे क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को, ताकि हर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचती रहे। तो आइए आ जाते हैं उस न्यूज़ पर जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो मैंने ये डाउनलोड करके रखा हुआ है, आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है ये बिल्कुल ही ऑफिशियल है। आप जैसा देख सकते हैं कि मैं अमर उजाला की जो ऑफिशियल है पेपर, उसके मैं पीडीएफ फाइल पे हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है, हेडिंग ही लिखा हुआ है कि रेलवे भर्ती परीक्षा सितंबर से आम चुनाव से पहले पोस्टिंग। यानी आपका रिज़ल्ट जो है, आम चुनाव आपको पता है कि मई जून में होने वाला है अगले साल, तो उससे पहले पोस्टिंग हो जाएगी। तो जाहिर सी बात है कि उससे पहले आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। तो चलिए डिटेल्स में इसकी जो न्यूज़ है वो पढ़ लेते हैं हम। तो आप जैसा देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि इंतज़ार की घड़ियाँ अब ख़त्म दिखाई दे रही है, रेलवे की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा की प्रक्रिया सितंबर माह से शुरू हो जाएगी। तो इतना तो कम से कम कंफर्म है कि जो एग्ज़ाम आपका होगा वो सितंबर से शुरू हो जाएगा। और जहाँ तक रही बात कि आपका जो अंक पत्र है और एडमिट कार्ड है, प्रवेश पत्र, हॉल टिकट, वो दोनों कहाँ आएगा, तो यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ है परीक्षार्थियों की ईमेल पर आएंगे अंक पत्र। अब उसके डिटेल में लिखा हुआ है कि इस बार 90,000 पदों की भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को राहत देने जा रहा है। बोर्ड ने परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को उनके अंक पत्र ईमेल पर भेजने की तैयारी की है। दरअसल लंबे समय से जो ये परीक्षार्थी थे, कैंडिडेट्स, उसी की मांग थी कि आप मुझे अंक पत्र भेजें, क्योंकि पहले क्या होता था, सिर्फ रिज़ल्ट दिखा दिया जाता था और अंक पत्र जो वो नहीं भेजा जाता था। इससे लोगों को पता नहीं चलता था कैंडिडेट्स को कि उसके एक्चुअल रिज़ल्ट किस तरह से आए हैं, कहाँ पे क्या कमी रह गई। तो अब ये इस बार रेलवे ने राहत दी है और अंक पत्र जो है उसकी ईमेल आईडी पे आ जाएगी। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है परीक्षा कराने वाली एजेंसियों का की जा रही अनुबंधित, यानी जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपनियाँ उसके साथ की जा रही है। और साथ में यहाँ पे देखिए कि जो चेयरमैन है आरआरबी के, SAM नकवी, उनका कहना है कि आवेदन पत्रों की जांच का कार्य करीब करीब पूरा हो गया है। उम्मीद है कि सितंबर माह से ऑनलाइन भर्ती, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं पढ़ रहा हूँ, सितंबर माह से रेलवे की भर्ती की जो एग्ज़ाम है वो शुरू हो जाएगा और परीक्षार्थी रेलवे की अधिकृत वेबसाइट नियमित रूप से चेक करते रहें। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट जो आरआरबी की है, किसी भी जोन की, आप चेक करते रहें, वहाँ पर आपको सारी डिटेल्स टाइम टू टाइम पर अपडेट होती रहती है, तो मिलती ही रहेगी। तो ये एक जानकारी थी, मुझे लगा आप तक पहुंचानी चाहिए। तो आई होप कि ये जानकारी और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर करिए, और अगर पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक भी करिए। थैंक यू।